Flesh-eating birds. These birds have sharp curved claws called talons, which help them to catch and hold on to their prey. For example, eagle and hawk. तो जो फ्लैश ईटिंग बर्ड्स होती हैं उनके पास कर्व्ड क्लॉज होते हैं और बहुत शार्प होते हैं उनके क्लॉज यानी उनके पंजे जो होते हैं वो कर्व शेप के होते हैं और शार्प होते हैं। उनको हम टैलॉन्स कहते हैं, जिसकी हेल्प से वो प्रे यानी शिकार को वो मारती हैं, कैच करती हैं और होल्ड करके रखती हैं, पकड़ के रखती हैं। और इनके एग्जाम्पल्स कौन कौन से होते हैं फ्लैश ईटिंग बर्ड्स के? ईगल और हॉक। Vulture is also a kind of flesh-eating bird. Climbing birds. These birds have 2 toes pointing upwards and 2 toes pointing downwards, which help them to climb up and cling to the bark of trees. For example, parrot and woodpecker. तो climbing birds जो होती हैं 2 toes उनके upward की तरफ point करते हैं और 2 toes उनके downward की तरफ point करते हैं और इसी के हेल्प से अपने इस तरह के स्पेशल टोज़ की फीचर की वजह से वो ट्रीज़ पे क्लाइंब कर पाते हैं और बार्क ऑफ ट्री में अपने आप को प्रॉपरली क्लिंग रख पाते हैं, मतलब चिपक के उससे बैठे रहते हैं। किसकी वजह से? अपने 2 पॉइंटिंग अपवर्ड और 2 डाउनवर्ड पॉइंटिंग टोज़ की वजह से। इनके कौन कौन से एग्जाम्पल होते हैं क्लाइंबिंग बर्ड्स के? पैरट एंड वुडपीकर। Next topic is of swimming birds. These birds have webbed feet. इन चिड़ियों के पास webbed feet होते हैं, special feet होते हैं इनके। They have skin in between the 3 front toes. इनकी 3 toes के बीचों बीच में skin attach होती है। There are 1 toe at the back और एक छोटा सा toe इनके बैक में होता है। 3 toe फ्रंट पे रहते हैं और एक स्मॉल toe इनके बैक में होता है, लेग के बैक साइड पे होता है। द फीट एक्ट एज ओर्स एंड हेल्प टू पुश बैक वाटर वाइल स्विमिंग। जब ये स्विम करती हैं, जब ये तैरती हैं पानी में, तो इनके फीट ओर्स की तरह एक्ट करते हैं। जैसे नाव जब हम चलाते हैं तो हमारे हाथ में एक ओर होता है ना, जिसकी मदद से हम नाव को आगे बढ़ाते हैं ओर्स की मदद से। सेम ऐसे ही इनके पैर ओर्स की तरह एक्ट करते हैं, जिसकी वजह से ये पानी को बैक साइड पुश करती हैं स्विम करते वक्त। कौन कौन से एग्जाम्पल्स हैं स्विमिंग बर्ड्स के? देखिए, डक एंड स्वान। तो डक एंड स्वान के फीट कैसे होते हैं? वेब्ड फीट होते हैं। ये इनका स्पेशल फीचर होता है और इसी की वजह से ये स्विमिंग प्रॉपरली कर पाते हैं। नाउ लेट अस नो हाउ डू बर्ड्स फ्लाई। चलिए अब जानते हैं बर्ड्स उड़ती कैसे हैं। बर्ड्स फ्लाई विथ द हेल्प ऑफ देयर विंग्स। ये तो हम सभी जानते हैं कि बर्ड्स किससे फ्लाई करती हैं? विथ द हेल्प ऑफ देयर विंग्स। अपने विंग्स की हेल्प से वो फ्लाई करती हैं, अपने पंखों की मदद से वो उड़ती हैं। विच आर मॉडिफाइड 4 लिम्स। और पंख उनके होते क्या हैं? एक्चुअली विंग उनके क्या होते हैं? विंग्स आर द मॉडिफाइड लिम्स। 4 लिम्स होते हैं उनके जो मॉडिफाई हो जाते हैं विंग्स में। दे हैव फ्लाइट मसल्स which help them to fly in the air. जो उनकी मसल्स होती हैं इन विंग्स पे, वो कौन सी मसल्स होती हैं? फ्लाइट मसल्स होती हैं, जिसकी हेल्प से वो एयर में फ्लाई कर पाते हैं, उड़ पाते हैं। फ्लाइट मसल्स आर स्ट्रॉन्ग मसल्स। फ्लाइट मसल्स कैसी मसल्स होती हैं? स्ट्रॉन्ग मसल्स होती हैं। विच मूव द विंग्स अप एंड डाउन, जो कि विंग्स को अप और डाउन मूवमेंट में हेल्प करती हैं। A bird flaps its wings to push the air down and rises slowly into the air. तो बर्ड कौन सा मूवमेंट करती है? अप एंड डाउन मूवमेंट करती है विंग्स में, और इसको हम कौन सा मूवमेंट बोलते हैं? इट इज कॉल्ड एज फ्लैपिंग ऑफ द विंग्स। इसको हम कहते हैं फ्लैपिंग ऑफ द विंग्स। तो बर्ड अपने विंग्स को फ्लैप करते हुए एयर को नीचे की तरफ पुश करती हैं और अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ लिफ्ट करती हैं और स्लोली वो अपनी बॉडी को रेस करते हुए और ऊपर की ओर जाते हुए हवा में उड़ती जाती हैं। When it reaches high in the air, जब चिड़िया उड़ते उड़ते, बर्ड्स फ्लाई करते करते बहुत ऊपर एयर में चले जाती हैं, हाई एयर में चले जाती हैं उड़ते उड़ते,
इट डज नॉट नीड टू फ्लैप इट्स विंग, तब उनको विंग्स फ्लैप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। क्यों? क्योंकि वहाँ पे वार्म करेंट्स होते हैं एयर के, और वो अपने आप से वहाँ पर ग्लाइड करने लग जाती हैं। ग्लाइड करना मतलब अपने विंग्स को स्प्रेड कर लेती हैं और ग्लाइडिंग पोजीशन पे आ जाती हैं। इट चेंजेस इट्स डायरेक्शन ड्यूरिंग फ्लाइट बाय टेल, जब भी कभी फ्लाई करने के दौरान ड्यूरिंग फ्लाइट जब कभी बर्ड्स को अपने डायरेक्शन चेंज करना होता है तो अपने टेल का इस्तेमाल करती हैं। दे टेक हेल्प ऑफ देयर टेल टू चेंज देयर डायरेक्शन वाइल फ्लाइंग। देन मूवमेंट ऑफ विंग्स के बारे में पढ़ते हैं। विंग्स परफॉर्म टू टाइप्स ऑफ स्ट्रोक्स और मूवमेंट्स ड्यूरिंग फ्लाइट। उड़ते वक्त विंग्स, जब हम उड़ रहे होते हैं चिड़िया, तो उनकी विंग्स दो तरह का मूवमेंट परफॉर्म करती हैं। कौन कौन से फ्लाइट मूवमेंट होते हैं ड्यूरिंग फ्लाइंग? फर्स्ट वन इज अप स्ट्रोक मूवमेंट एंड सेकेंड वर्ड इज डाउन स्ट्रोक मूवमेंट। अप स्ट्रोक मतलब विंग्स मूव अपवर्ड एंड बैकवर्ड। जब विंग्स अपवर्ड और बैकवर्ड की तरफ इस तरह से मूवमेंट लेता है, अपवर्ड एंड बैकवर्ड मूवमेंट लेता है, तो उसे हम अप स्ट्रोक कहते हैं। और डाउन स्ट्रोक किसे कहते हैं? विंग्स मूव डाउनवर्ड एंड फॉरवर्ड। जब विंग्स डाउनवर्ड की तरफ मूव करता है, फॉरवर्ड जाता है, तो उसे हम डाउन स्ट्रोक बोलते हैं। तो ये दो मूवमेंट होते हैं ड्यूरिंग फ्लाइट जो हम नोटिस करते हैं जब बर्ड्स फ्लाई करती होती हैं, अप स्ट्रोक एंड डाउन स्ट्रोक। नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज फ्लाइटलेस बर्ड्स। फ्लाइटलेस मतलब क्या होता है? द बर्ड्स विच कांट फ्लाई, जो उड़ नहीं सकती चिड़िया, वो कौन सी कैटेगरी में आती हैं? They are called as flightless birds. The bodies of some birds are very heavy to allow flying. कुछ बर्ड्स की बॉडी बहुत हैवी होती है, बहुत भारी होती है, जिसकी वजह से वो अपने बॉडी को लिफ्ट नहीं कर पाती और उड़ नहीं पाती। They can't fly due to their body weight. They just walk on the ground. इसीलिए वो सिर्फ चल पाती हैं ग्राउंड में with the help of their legs. अपने legs की हेल्प से वो सिर्फ चलती हैं ग्राउंड पे। They can't fly because of their body weight. For example, kiwi, penguin and ostrich. So all these three birds are flightless birds, and these are having weighty body. These are having bulky bodies. जैसे कीवी, पेंगुइन और ऑस्ट्रिच तीनों की बॉडी हैवी होती है, इसलिए ये फ्लाइटलेस बर्ड्स होती हैं. They only walk on the ground. Now our next topic is homes of birds. Nest is very important for the birds to lay eggs, to protect them from enemies and to take care of their young ones till they are able to fly. तो नेस्ट क्या होते हैं? बर्ड्स का होम होते हैं. बर्ड्स अपना नेस्ट कब बनाती हैं? जब उन्हें अपने एग्स को ले करना होता है, और इसलिए बनाती हैं नेस्ट जिससे कि उनके बेबीज एनिमीज से प्रोटेक्टेड रहें, सेफ रहें. और अपने यंग वन की केयर करने के लिए, अपने बेबीज़ की केयर करने के लिए बर्ड यूज टू बिल्ड देयर नेस्ट. वो अपने नेस्ट को बिल्ड करती हैं और तब तक अपने यंग वंस की केयर करती हैं, तब तक अपने बेबीज़ की केयर करती हैं जब तक कि वो उड़ना नहीं सीख जाते. बर्ड्स यूज ड्राई ग्रास, फेदर्स, ट्विग्स, कॉटन, वूल, लीव्स एट्सेट्रा टू बिल्ड देयर नेस्ट. बर्ड किन किन चीज़ों का यूज़ करके अपने नेस्ट को बनाती हैं? घास फूस का यूज़ करती हैं, फेदर्स का यूज़ करती हैं, ट्विग्स टहनियों का यूज़ करती हैं, कॉटन, वूल एंड लीव्स, ड्राई लीव्स, ये सब कलेक्ट करके लेके आती हैं, फिर उससे अपना नेस्ट बनाती हैं. दे कलेक्ट दीज मटेरियल्स विथ देयर बीक्स. वो अपने चोंच की हेल्प से, अपने बीक की हेल्प से ये सारे मटेरियल्स को कलेक्ट करती हैं, इकट्ठा करती हैं अपने नेस्ट बनाने के लिए. दे मेक द नेस्ट वार्म एंड कम्फर्टेबल फॉर देयर यंग वंस. वो अपने यंग वंस के लिए, अपने बेबीज़ के लिए अपने नेस्ट को वो बहुत वार्म और कंफर्टेबल बनाती हैं. टाइप्स ऑफ नेस्ट्स. डिफरेंट बर्ड्स मेक डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेस्ट अकॉर्डिंग टू देयर नीड्स. डिफरेंट बर्ड्स डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेस्ट को बिल्ड करती हैं अपने नीड्स के अकॉर्डिंग. फर्स्ट वन इज कप शेप्ड नेस्ट. द नेस्ट ऑफ बर्ड सच एज pigeons and crows are made of grass, soft cotton, twigs, cloth and feathers. They make the nest on high places above the ground, such as branches of trees and open ceilings of houses.
These are open and cup-like structures. This cup-like structure is suitable for keeping the eggs and chicks safe. So कप के शेप के जो नेस्ट होते हैं उन्हें हम कप शेप्ड नेस्ट कहते हैं. इन नेस्ट को कौन कौन सी बर्ड्स बनाती हैं? बर्ड्स लाइक pigeon and crows made these kinds of nest. ये अपने नेस्ट को ग्रास, सॉफ्ट कॉटन, ट्विग्स, क्लोथ, फेदर के हेल्प से बनाती हैं और ये हाई प्लेसेस पे बनाती है नेस्ट, अपने नेस्ट को. हाई प्लेसेस मतलब ऊंची जगह पे अपने नेस्ट को बनाती हैं. ग्राउंड से बहुत ऊपर बनाती हैं. या तो ब्रांच ऑफ ट्री में बनाएंगी, ट्री के ब्रांचेस में बनाएंगी, या तो फिर हाउस की सीलिंग्स पे बनाएंगी, घरों के ऊपर बनाएंगी, जिससे कि इनके बेबीज़ तक कोई पहुंच ना सके और इनके बेबीज़ सेफ रह सकें, अपने इनके चिक्स वहाँ पर सेफ रह सकें. एग से क्या बाहर आएगा? चिक बाहर आएगा. तो चिक्स को सेफ रखने के लिए दे यूज टू बिल्ड देयर नेस्ट हाई ऑन द सेफ प्लेसेस. देन नेक्स्ट टाइप ऑफ नेस्ट इज स्टिच्ड नेस्ट. स्टिच्ड यानी सिले हुए नेस्ट. The tailor bird uses large sized leaves to make its nest. जो टिलर बर्ड होती है वो बहुत ज़्यादा फेमस बर्ड है बिकॉज उसके जो नेस्ट होते हैं वो स्टिच्ड नेस्ट होते हैं और वो अपने नेस्ट को किससे बनाती है? बड़े बड़े लीव्स को यूज़ करके बनाती है. जो लीव्स लार्ज साइज़ के होते हैं, बड़े साइज़ के होते हैं, उनको यूज़ करती है वो अपने नेस्ट को बनाने के लिए. इट हैज़ अ शार्प निडल लाइक बीक. उसकी जो बीक होती है, चोंच होती है टेलर बर्ड की, वो बहुत शार्प होती है. जैसे निडल होती है ना, सुइयाँ जैसी होती हैं, वैसे ही उसकी बीक भी होती है, जिसकी मदद से, जिसकी हेल्प से वो अपने उस लीफ को, उन पत्तियों को सीव कर लेती है यूजिंग कॉटन, वूल और पीसेस ऑफ थ्रेड्स फ्रॉम स्पाइडर्स वेब. वो कहाँ से निकालती है धागे? कॉटन का यूज़ करती है या तो वूल का यूज़ करती है, ढूंढ के लेके आती है वूल और कॉटन, या तो थ्रेड के पीसेस लेके आती है. थ्रेड के पीसेस कहाँ से निकालेगी वो? धागे के टुकड़े कहाँ से निकालेगी वो? स्पाइडर के वेब से निकाल लेती है और इन सब की हेल्प से फिर वो अपने नेस्ट को फ्रेम करती है यूजिंग बिग बिग लीव्स ऑफ ब्रॉड स्ट्रक्चर्स. वो बड़े चौड़े चौड़े पत्ते लेके आती है, उनको प्रॉपरली ट्विस्ट करती है और फिर उनको सीव करती है, सिलती है. तो इस तरीके का नेस्ट कौन बनाता है? द टेलर बर्ड. देन नेक्स्ट कैटेगरी ऑफ नेस्ट इज वूवन नेस्ट्स. वूवन मतलब बुने हुए नेस्ट. जैसे मम्मा स्वेटर बुनती है ना, आपकी स्वेटर को बुनती हैं तब स्वेटर पूरा तैयार होता है, सेम ऐसे ही ये कुछ बर्ड्स ऐसे नेस्ट को ड्रॉ करते हैं, ऐसे नेस्ट बनाती हैं, बिल्ड करती हैं, जो जिन्हें नाम दिया गया है वूवन नेस्ट्स. द वीवर बर्ड्स नेस्ट इज़ फाउंड मेनली ऑन ट्री ब्रांचेस. तो जो वीवर बर्ड होती है वो अपने नेस्ट को कहाँ पे बनाती है, कहाँ पे वीव करती है? ट्री के ब्रांचेस में वीव करती है. द बर्ड इज़ कॉल्ड सो बिकॉज इट वीव्स इट्स नेस्ट्स with the help of fine stripes of palm leaves, banana leaves, grass, etc. इस बर्ड का नाम ही वीवर बर्ड पड़ा हुआ है. क्यों पड़ा इसका नाम वीवर बर्ड? बिकॉज इसके पास ये आर्ट है कि वो अपने नेस्ट को किसके हेल्प से बनाती है? फाइन स्ट्रिप्स की मदद से बनाती है. स्ट्रिप किससे बनाती है? वो पहले धागे बनाती है, पहले बड़े बड़े पत्तों को वो स्ट्रिप्स में कन्वर्ट करती है, फिर उन स्ट्रिप्स का यूज़ करती है, जैसे कि पाम लीव्स ले आएगी, बनाना लीव्स लेके आएगी, फिर ग्रासेस को लेके आएगी और फिर इन फाइन फाइन स्ट्रिप से बुन के अपना एक प्यारा सा नेस्ट को बनाती है. और कहाँ पे बनाती है ये? ऑन द ब्रांचेस ऑफ ट्रीज. इट इज़ अ टनल शेप्ड नेस्ट. इसका जो नेस्ट होता है वो टनल शेप का होता है, ऊपर से पतला और नीचे से थोड़ा सा फ्लफी होता है. ओपनिंग में इसका जो शेप होगा वो टनल शेप का होगा और बॉटम में ये लोअर एंड पे कैसा होगा? थोड़ा सा ब्रॉड होगा. इट इज़ अ टनल शेप्ड नेस्ट विथ एन ओपनिंग एट द बॉटम फॉर एंट्री एट द लोअर एंड ऑफ द नेस्ट. इनका जो नेस्ट होता है वो टनल शेप का होता है और इनमें ओपनिंग कहाँ पर होती है? बॉटम पे होती है. देखिए पिक्चर में दिखाई दे रहा है, नीचे एक होल बना हुआ है, तो ये एंट्री होल है, यहीं से बर्ड एंट्री लेती है अपने नेस्ट में और ये बॉटम पे होता है इनका होल. ऊपर से तो हैंग अप है वो,
नेस्ट ट्री के ब्रांच पे लटका हुआ है और टनल की शेप का दिखाई दे रहा है, और नीचे उसने एक होल बना के रखा है जो कि एंट्री ओपनिंग है, जहाँ से वो बर्ड एंट्री लेती है, इसलिए उसने उस नेस्ट को वहाँ से ओपन करके रखा हुआ है लोअर एंड पे। Now next category of nest is hollow nests. A woodpecker makes a hole in the trunk of a tree using its sharp and long beak. तो जो वुडपीकर नाम की चिड़िया होती है वो ट्रंक पे, किसी भी ट्री के ट्रंक पे ही एक होल बना लेती है, गड्ढा बना लेती है। किसकी हेल्प से? अपने शार्प और स्ट्रॉन्ग बीक की हेल्प से। उसकी बीक बहुत शार्प होती है, उसकी चोंच बहुत शार्प होती है और स्ट्रॉन्ग होती है, तो उसकी हेल्प से वुडपीकर एक होल बना लेती है ट्रीज के ट्रंक पे, ट्रीज के तने पे। द hollow space is lined with chips of woods to make it warm, comfortable, cozy for the fledglings. तो जो ये hollow space बनाती है, जिस तरीके का नेस्ट ये बनाती है, तो वो वार्म होता है, कंफर्टेबल होता है और कोजी होता है उसके बेबीज के लिए। फ्लैटग्लिंग्स मीन्स क्या होता है? अ यंग बर्ड दैट हैज़ जस्ट हैच्ड आउट ऑफ द एग। तो वो बेबी जो तुरंत अभी एग से बाहर निकला है, उसे हम फ्लैटग्लिंग्स कहते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी इज ऑफ प्लेटफॉर्म नेस्ट. Bird such as vulture makes its nest on the topmost branch of the tree or on the rocks. It uses straw, twigs, etc. to build its nest, also called eyrie. तो जैसे वल्चर नाम जो चिड़िया होती है वो अपने नेस्ट को कहाँ पे बनाती है? किसी भी ट्री के टॉप मोस्ट ब्रांच में, सबसे ऊंची ब्रांच में अपना वो नेस्ट बनाती है, या तो रॉक्स के ऊपर, पत्थरों के ऊपर बनाती है अपना नेस्ट वो। और वो अपना नेस्ट किसके हेल्प से बनाती है? स्ट्रॉ यानी घास फूस की हेल्प से बनाती है, ट्विग्स मतलब टहनियों की हेल्प से बनाती है। और इन नेस्ट को हम क्या बोलते हैं? और आराई बोलते हैं। देन लास्ट वन इज ग्राउंड नेस्ट्स. पेंगुइन्स लिव इन बिग कॉलोनीज. जो पेंगुइन चिड़िया होती है वो बड़ी बड़ी कॉलोनी बना के रहती है। दे कलेक्ट स्टोन्स, पेबल्स एंड बोन्स टू मेक देयर नेस्ट्स ऑन द ग्राउंड. वो अपने नेस्ट को किस में बनाती है? ग्राउंड के ऊपर ही बनाती है, क्योंकि उड़ तो सकती नहीं वो, तो अपने नेस्ट को ग्राउंड के ऊपर बनाती है। और किसकी हेल्प से बनाती है? स्टोन्स यानी पत्थर, पेबल्स कंकड़, बोन्स यानी हड्डियाँ, इन 3 चीज़ों की हेल्प से वो अपने नेस्ट को बनाती है, ग्राउंड पे ही बनाती है। इन नेक्स्ट सेक्शन of do you know what is given, let us see. A कोयल does not build its nest. कोयल बर्ड अपना नेस्ट नहीं बनाती. It lays its eggs in the crow's nest. वो अपने अंडों को क्रो के नेस्ट में दे देती है, ले कर देती है. The crow cannot identify the कोयल्स chicks because they are quite alike to its own chicks. और जब क्रो अपने बच्चों को और कोयल के बच्चों में कोई डिफ्रेंशिएशन नहीं कर पाता, क्योंकि दोनों के बच्चे सेम दिखते हैं, ब्लैक ब्लैक दिखते हैं. इट ऑल्सो फीड्स द बेबी कोयल एज इट्स ओन चिक्स. और क्रो तो पहचान नहीं पाता अपने बच्चों के बीच में और कोयल के बच्चों के बीच में डिफ्रेंशिएट कर नहीं पाता, तो वो अपने बच्चों को भी फीड कराता है, खाना खिलाता है, और कोयल के बेबीज को भी खाना खिलाता है. लास्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर इज पेरेंटल केयर ऑफ यंग बर्ड्स. When a nest is ready, a mother bird lays eggs in it. जब नेस्ट इनका बन जाता है तो मदर बर्ड उसमें एग्स को ले करती है, अंडे देती है. Both the mother and the father bird take turn in warming the eggs. फिर 1 by 1 मदर और फादर बर्ड एक एक करके नेस्ट में आते हैं और एग्स को वार्म करते हैं, एग्स को गर्माहट प्रोवाइड करते हैं. हाउ? One of the parents sit on the eggs to keep them warm. एक बार एक बर्ड बैठेगी, फिर वो उड़ जाएगी तो नेक्स्ट बर्ड आएगी, और ऐसे करते करते 1 by 1 एग्स के ऊपर बैठते हैं और उसको वार्मथ प्रोवाइड करते हैं, एग को गर्म रखते हैं. While the other protects the nest from enemies. जब एक बर्ड अपने अंडों को, या तो फादर बर्ड या तो मदर बर्ड अपने एग्स को वार्म कर रही होती है, उसके ऊपर बैठी हुई होती है जिससे कि एग्स वार्म रहें, तो दूसरी बर्ड क्या कर रही होती है? वो बाहर बैठती है और ये देखती है कि कोई भी एनिमी हमारे नेस्ट की तरफ ना आए और हमारे बेबीज़ को, हमारे एग्स को हार्म ना पहुंचाए. When the chicks are fully developed, the egg shells break and chicks comes out. और जब
इस तरीके से वार्मथ मिलते मिलते, गर्माहट मिलते मिलते एग्स में चिक्स फुल्ली डेवलप्ड हो जाते हैं, तो एग्स हैच हो जाते हैं, एग्स फट जाते हैं, ब्रेक ऑफ हो जाते हैं, और उनसे क्या बाहर निकलता है? फिर चिक्स उनसे बाहर निकलते हैं। स्मॉल स्मॉल बर्डलिंग्स बाहर निकलती हैं, उन्हें हम चिक्स कहते हैं। दिस इज़ कॉल्ड हैचिंग। और चिक्स का एग शेल ब्रेक करके बाहर निकलने के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? हैचिंग कहते हैं। द चिक्स आर वीक एंड डू नॉट हैव फेदर्स। जब चिक्स बाहर निकलते हैं, एग से बाहर आते हैं हैचिंग के प्रोसेस के थ्रू, तो इतने वीक होते, इतने कमज़ोर होते हैं, और उनके पास फेदर्स भी नहीं होते, उनकी आइज़ भी ओपन नहीं होती। तो उनके जो पेरेंट बर्ड्स होती हैं उनको फीड कराती हैं, उनको खाना खिलाती हैं, उनको वार्म रखती हैं, उनको गर्म रखती हैं, और उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती हैं, उनकी सुरक्षा करती हैं, उनके एनिमीज से उनको बचाती हैं, दुश्मनों से उनको बचाती हैं। और व्हेन द चिक्स ग्रो अप, और जब चिक्स बड़े हो जाते हैं, द पेरेंट बर्ड्स टीच देम टू फ्लाई एंड गैदर फूड। तो पेरेंट बर्ड्स उनको सिखाती हैं किस तरीके से उड़ना है और कैसे अपना खाना कलेक्ट करना है। So this was your chapter. Before ending, do you know का सेक्शन एक और गिवन है at पेज नंबर 146, उसको भी हम देख लेते हैं। Small birds like house sparrow generally bring food to the nest from 4 to 12 times an hour. तो छोटी छोटी जो हाउस स्पैरोज होती हैं ना, वो अपने नेस्ट तक खाना कितनी बार लेके आती हैं? 1 घंटे में लगभग 4 to 12 टाइम्स विजिट करती हैं अपने नेस्ट में, वो अपने बेबीज़ को फीड कराने के लिए, खाना खिलाने के लिए। इतना हार्ड वर्क परफॉर्म करती हैं, तब जाके उनके चिक्स डेवलप होते हैं और इंडिपेंडेंट बनते हैं, और फिर वो धीमे धीमे उनको ट्रेन करते हैं सारे बर्ड्स अपने चिक्स को, हाउ टू फ्लाई, हाउ टू कलेक्ट फूड। सो दिस वॉज योर चैप्टर।